Monkey. तो गाइस आप देखो इतना सारा माल लगा रखा है चंदा सिलाई मशीन के चैनल पे। अलग अलग पार्ट्स, अलग अलग वैरायटी की हम आज वीडियो बनाने वाले हैं ना। इनके रेट्स और इनकी क्वालिटी के बारे में हम जो ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं बने। हेलो भैया, कैसे हो? बढ़िया सर, बढ़िया बढ़िया। तो सर ये इतना सारा सामान लगा रखा है, क्या क्या दिखाने वाले हो? भैया आज दिखाने वाले हैं हम पटरी, पैर, दांता, टेंशन, शटल, स्टापर, जो हमारे वीडियो में आपको अलग अलग तरह के आइटम जो देखने के लिए रोज ही मिलता है। जी जी। तो आज भी देखने के लिए मिलेगा और वीडियो में बने रहिए सर। हर तरह के मशीन के पार्ट आपको हमारे पास मिलता है, हर रेंज का पार्ट मिलता है, हर क्वालिटी का पार्ट मिलता है। तो आप देख सकते हो हमारे वीडियो में आपको देखने के लिए मिलेगा हर तरह के पार्ट, हर तरह के आइटम आपको जैसे रोज़ देखने के लिए मिलते हो वैसे आज भी देखने के लिए मिलेगा। तो वीडियो में बने रहिए और हर चीज़ का रेट और हर चीज़ का आपको आइटम का रेट देखने के लिए मिलेगा। तो इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को बटन दबाइए और हमारे शॉप पे आइए। और हमारा होलसेल का काम है, तो जिस भाई को होलसेल में चाहिए वही भी कॉल करें। रिटेल में हम 1-2 पीस नहीं देते हैं, तो 1-2 पीस वाला कृपया कॉल ना करें। देखिए भैया हमारे पास जो है ना पैर की क्वालिटी भी 40 से 50 तरह के होता है और देख सकते हो आपको 40 से 50 तरह के पैर कोई भी जो कहीं पैर नहीं मिलता है वो हमारे पास आपको अवेलेबल है। और आप पटरी पैर देख सकते हो, जैसे ही आपको पटरी है तो हर क्वालिटी का आपको पटरी, हर मशीन का पटरी हमारे पास अवेलेबल होता है। देख सकते हो आप पटरी, और रेट आपको काफ़ी रीजनेबल मिल जाएगा, काफ़ी अच्छा रेटों में आपको पटरी भी मिल जाने वाला है। दांता ओवरलॉक का, फ्लैट लॉक का, डबल निडल का, कोई भी दांता चाहिए, कोई भी गैस सेट चाहिए तो सारे तरह के गैस सेट आपको मिल जाएगा। लाल पीला एलकी चाहिए तो ये भी आपको मिल जाएगा बढ़िया क्वालिटी में और काफ़ी अच्छा रेट मिलने वाला है। तो एक बार हमारे शॉप पे आके विजिट कर सकते हो आप। इसके बाद देख सकते हो R&D का शटल है, पीली का शटल है, इंजाऊ है, चाबी है, जेक है, एनजे है आपको। जिसके बाद में देख सकते हो ये सारे तरह के आपको पैर भी देखने के लिए मिलेगा और ये हर तरह के आपको ना पैर देखा भी है भैया और आपको देखने के लिए भी मिलेगा। जिसके बाद में देख सकते हैं आप सर ये आपको ये आपको पैर है, मेसर में आपको मिल जाएगा हर क्वालिटी का पैर। ये भी आपको काफ़ी अच्छा रेटों में मिल जाएगा। देख सकते हो ये सारे मेसर का। ये पीक का टेंशन है, मात्र 17 रुपये 16 रुपये से स्टार्ट हो जाता है। तो आप जिस भाई को भी चाहिए वो आप हमारे से संपर्क कर सकता है, लेके जा सकता है। ससुर का पैर है, ये भी आपको 10 रुपये 11 रुपये से स्टार्ट हो जाता है, तो ये भी भैया लेके जा सकते हैं। देखिए आपको ये आपका अलग तरह के पैर है, ये गेदर वाले पैर है 24। अब ये गेदर का पैर देख सकते हो, P952 इसको बोलते हैं, ये भी चाहिए तो ये भी मिल जाएगा। जिसके बाद में देख सकते हो ये P363 है, ये चाहिए तो आपको ये भी मिल जाएगा। P36 LN चाहिए तो आपको LN भी मिल जाएगा। इसके बाद में CR1/8 CR1/4 चाहिए तो आपको ये भी मिल जाएगा। तो आपको जिसके बाद में घंटी का पैर चाहिए तो घंटी भी आपको मिल जाएगा। जिसके बाद में आप एक शेर छाप चाहिए तो शेर छाप भी आपको मिल जाएगा काफ़ी अच्छा रेटों में। उसके बाद आप देख सकते हो ये पूरा एलकी सेट है बढ़िया क्वालिटी का, तो ये चाहिए तो ये भी मिल जाएगा, मात्र 85 रुपये का होता है। आपको हर तरह के कटर चाहिए गोंडल निकल में तो ये भी मिल जाता है 107 रुपये 105 रुपये 110 रुपये से स्टार्ट हो जाता है। तो आप देख सकते हो हर तरह के कटर आपको देखने के लिए मिलेगा। कटर तो हमारे पास भी वैसे 40 से 50 तरह के क्वालिटी है। हम इतने तरह के क्वालिटी आपको दिखाए नहीं है, लगाए नहीं है कि इसके लिए कि अब वीडियो बहुत लंबा हो जाता है इसलिए। इसके बाद में देख सकते हो आपको बढ़िया क्वालिटी का पटरी चाहिए तो आपको अच्छा क्वालिटी की पटरी भी हमारे पास उपलब्ध होता है। सस्ता चाहिए तो सस्ता मिल जाएगा, 10 रुपये 12 रुपये 13 रुपये से पटरी स्टार्ट होता है। बढ़िया क्वालिटी चाहिए तो बढ़िया भी आपको मिल जाएगा देखने के लिए। देख सकते हो कितना बढ़िया बेहतरीन क्वालिटी की पटरी है मेसर की, तो आपको ये भी मिल जाएगा। पीली की पटरी चाहिए तो पीली का भी मिल जाएगा आपको। देख सकते हो मेसर का चाहिए ई का तो मेसर भी मिल जाएगा, FD भी मिल जाएगा, H भी मिल जाएगा, हर तरह के पटरी मिलता है। आपको पैर चाहिए तो मात्र मिल जाएगा 7 रुपये से पैर स्टार्ट हो जाता है। देख लो मात्र 7 रुपये 6.5 रुपये 7 रुपये से पैर स्टार्ट हो जाता है। देख सकते हो आप, ये आपको हर तरह के पैर देखने के लिए मिलेगा। देख सकते हो तो आपको ये भी पैर देखने के लिए मिलेगा। आपको और भी कोई भी आइटम चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को बटन दबाइए और हमारे शॉप पे आइए। और ऐसे आपको नए नए क्वालिटी के आइटम, नए हर तरह के नए, हर दिन आपको नए तरह के मशीन के पार्ट आपको दिखाते रहते हैं। तो इसके लिए
आप देख सकते हो, हमारे शॉप पे आ सकते हो। हमारे पास फ्लन टाइगर सुई भी होता है, तो किसी भाई को कहीं से भी वीडियो देख रहा है जो फ्लन टाइगर सुई चाहिए तो वो भी हमारे पास उपलब्ध होता है, वो भी लेकर जा सकता है। सीजर हमारे पास हर तरह के होता है, लाइट हमारे पास हर तरह के होता है, फोल्डर हमारे पास हर तरह के होता है। जेएससी का कोई भी आइटम चाहिए तो वो भी हमारे पास उपलब्ध होता है, तो वो भी लेके जा सकते हैं। तो कोई भी आइटम चाहिए तो हमारे शॉप पे आइए, विजिट कीजिए, चेक कीजिए, लेकर के जाइए सर। हमारा कोई ऑनलाइन का काम नहीं है सर, हमारे शॉप पे आइए, विजिट कीजिए, चेक कीजिए, लेकर के जाइए। और आपको ऑनलाइन मंगाना है तो उसके लिए सर पेमेंट पहले डालना पड़ता है, जैसे हम हर वीडियो में बताते हैं। तो आपको कोई भी आइटम चाहिए ऑनलाइन में तो आपको पेमेंट पहले डालना पड़ेगा। जय हिंद, जय भारत।